वंदे मातरम भैया जी। आपने जो मैजिक वाटर बताया था उससे मेरी लड़की बिल्कुल बिल्कुल ठीक हो गई है। मैजिक वाटर इसलिए कह रही हूँ क्योंकि घर में पानी रहता ही और नमक भी रहता ही है। ये तो घर में नॉर्मल सी चीज़ है, इसी से मेरी लड़की एकदम बिल्कुल ठीक हुई है। आपका दिल से धन्यवाद।